असलकुम दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए स्पेशल पिशौरी चपली कबाब की रेसिपी सिर्फ 500 ग्राम यानी आधा किलो कीमा से हम बनाएंगे 20 चपली कबाब बहुत ही चीप रेसिपी बहुत ही सस्ती तरीन रेसिपी इंशाल्लाह ये बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल रेसिपी है जो मशहूर तरीन रेस्टोरेंट में आपको जो चपली कबाब मिलते हैं सेम वैसी रेसिपी आज हम आपको उसका तरीका बनाना सिखाएंगे बहुत इजी तरीके से और क्विक हम बनाएंगे इंशाल्लाह तो ये देखिए दोस्तों ये अंडे वाले चपली कबाब बहुत ही मज़ेदार बनते हैं बहुत आसानी से ये बनते हैं तो चलिए दोस्तों वक्त ज़्या के बग़ैर शुरू कर लेते हैं अच्छा तो ये आपको नज़र आ रहा है हमने कीमा लिया है बीफ का कीमा लिया है हमने 500 ग्राम और इसके साथ हमने ख़ूबसूरत अच्छे से लाल लाल रेड कलर के टमेटोज़ यानी टमाटर लिए ये भी 500 ग्राम हमने लिए और साथ पाँच छः सात हरी मिर्ची अच्छा ये ड्राई क्रशड ओनियन यानी प्याज को पहले इस तरीके से काटते उसके बाद उसका पानी ड्रेन कर लेते किसी मलमल के कपड़े में डाल के उसका पानी निचोड़ लेते और बाद में इसको इस कबाब में डाला जाता है तो 300 ग्राम हमने ये इसका प्याज़ लिया है 500 ग्राम कीमा 500 ग्राम टमाटर और 300 ग्राम प्याज़ अच्छा टमाटर को हमने इस तरीके से छोटे छोटे स्लाइस में काट लेने ये आपको ये इसका दिखाता चले बिल्कुल आसान है पाँच मिनट में ये हो जाते इस तरीके से अगर कोई कटर बोर्ड हो तो उसमें बहुत आसानी से हो जाता है लेकिन आपको सिर्फ़ इजी दिखाने के लिए कि ये हाथों की मदद से भी ये आसानी से हो जाता है तो इस तरीके से हमने सारे टमाटर जो है वो काट लिए और कोई आप चम्मच लेंगे उस चम्मच की मदद से आपने थोड़े से इसको मैश कर लेने ताकि ये टमाटर और भी नरम हो जाए तो यहाँ पे हम इसके ऊपर 500 ग्राम टमाटर आधा किलो और आधा किलो ये हमारा कीमा है बीफ़ का कीमा है तो 500 ग्राम हमने कीमा लिया इसके ऊपर ये बेकिंग सोडा ये इससे कबाब पुले पुले आ जाते तो एक टीस्पून हमने बेकिंग सोडा शामिल किया और दो टीस्पून हम इसमें साल्ट यानी नमक ऐड करेंगे और इसके साथ ही हम कुछ मसाले तो सबसे पहले कॉरेंडर क्रशड यानी धनिया कुटा हुआ दो टी स्पून टू टी स्पून और कुमिन क्रशड यानी ज़ीरा कुटा हुआ वन टी स्पून और इसके साथ चिली फ्लेक्स ये भी हमने वन टी स्पून ये शामिल किया है और इसके साथ हम जिंजर गार्लिक पेस्ट ये दो टीस्पून स्पून अगर ये आपके पास ना हो तो आप सिर्फ गार्लिक को कूट कर यानी लहसुन को कूट कर उसका आप छटुआटा में पेस्ट बनाकर वो भी शामिल कर लेते थे और यहाँ पे हमने ये ग्लव्स हाथों को पहनाया है तो ग्लव्स पहनाना पहनना ज़रूरी है क्योंकि इसके साथ मिर्चें भी लगी होती है और सफाई का भी हम ख़ास ख्याल रखेंगे तो पाँच मिनट या छ मिनट फाइव टू सिक्स मिनट हमने ये कर लिया आपको थोड़ा सा नज़र आ रहा है कि इसमें ये थोड़ा सा लेसदार हो गया है तो पाँच छ मिनट बाद हमने इसमें जो प्याज थे वो भी शामिल कर लिए मज़ीद इसे पाँच से छ मिनट तक हाथों से अच्छी तरह से मसल मसल कर इसका कीमा हम बनाएंगे अगर आपके पास घर में इलेक्ट्रिक चॉपर हो तो उसमें आसानी से ये प्याज चॉप हो जाते हैं और चॉप करके उसका पानी आपने निकाल लेना है ड्रेन कर लेना है निछोड़ लेना है और उसके बाद आपने वज़न कर लेना है 300 ग्राम प्याज आपने इसमें डाल लेना है इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे मकई का आटा तीन टेबल स्पून यानी तीन काने के चम्मच अगर ये ना हो तो आप कॉर्न फ्लोर इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं और यहाँ पे हमने ग्रीन चिली यानी हरी मिर्चें सब्ज़ मिर्चें ये डाल दिए हसबे जायका छः से सात अदद या आठ अदद या दस अदद जितने भी आपको पसंद हो इस तरह बारीक बारीक काट के तो इस पर टेस्ट आप यूज़ कर सकते हैं ग्रीन चिली तो टोटल तकरीबन 15 मिनट हो गए 15 मिनट हो गए इस कीमा को हमें गूंथते हुए यहाँ पे हम इसको फ्रिज में रखेंगे वन हावर के लिए एक घंटे के लिए हम इसे रखेंगे फ्रिज में तो दूसरी तरफ ये हमने तवा लिया है जिसमें भी आपने पकाना हो यहाँ पर हमने छः अदद अंडे लिए एक लिए आप चार अदद तीन अदद भी ले सकते हो अगर आपको अच्छे न लगे पसंद ना हो तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं वैसे इसके साथ इसका टेस्ट मज़ा उबाला हो जाता है तो थोड़ा सा हमने इसमें नमक मिलाया और हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया और ये तवे के ऊपर हम इसे डाल देंगे ये आपको भी नज़र आ जाएगा कि ये किस तरह से तकरीबन एक मिनट में ये हमारा अंडा हो गया पक गया तैयार हो गया अब हम इसको निकाल कर जो कबाब वाला कीमा हमने रेडी किया है जो तैयार किया है एक घंटा इसको हो गया फ्रिज से हमने निकाल लिए इस अंडे को भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो ये हमारा जो कीमा है बिल्कुल रेडी है आप इसे फ्रिज में रख कर एक हफ्ते तक इसके कबाब बना सकते हैं तो इस तरीके से आपने हाथों में लेकर गोला सा थोड़ा सा हाथों में इसको घुमाना है और ये इस तरीके से तो माशाल्लाह बहुत आसान तरीके से हमने आपको समझाया है उम्मीद है आपको इस स्पेशल चपली कबाब की रेसिपी की समझ आ गई होगी तो इस तरीके से हमने सारे कबाब आपके तवे पे या आपके फ्राई पैन में जितने भी आ सकते इस तरीके से आपने लगा लेने और ये फिर आपने ऑयल को चम्मच की मदद से इस तरह इसके ऊपर डाल लेने तकरीबन तीन मिनट हमने एक एक साइड को पकाना है ज़्यादा नहीं पकाना सिर्फ और सिर्फ तीन मिनट पहले साइड को तीन मिनट और दूसरे साइड को तकरीबन दो मिनट हमने पका लेना है टोटल पाँच से छः मिनट इसका कुकिंग टाइम है फाइव टू तो सिक्स मिनट टोटल कुकिंग टाइम ई सेट जो है मतलब एक सेट को आप दो से तीन मिनट तक पका सकते हैं तो ये देखिए दोस्तों हमारा जो चकली कबाब है खाने के लिए बिल्कुल रेडी है इस तरीके से हम ये सारे निकाल देंगे और दूसरे भी जो कबाब है वो भी हम इसी तरीके से हम पका लेंगे तो दोस्तों आपको मेरे ख्याल से इस आसान तरीन की रेसिपी समझ आ गई होगी अगर फिर भी आपने इसके मतलब कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर पूछ सकते हैं इंशाल्लाह आपके हर एक सवाल का हम जवाब देंगे और जिन दोस्तों भाई और बहनों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल यानी पिशावर फूड नेटवर्क का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें आपको हम जो स्पेशल पिशा की जो अथेंटिक्स मशहूर रेस्टोरेंट रेसिपी है इसी तरीके से हम आपको इसकी रेसिपी समझाते हैं तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और यारों दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें शुक्रिया अल्लाह हाफिज़